गर्मी में मच्छर प्यारे लाल का खून चूसने आ रहे थे, लेकिन प्यारे लाल भी मच्छरों को नानी याद दिलाने के लिए तैयार था। अंकल जी, प्यारे लाल ने मच्छरों के स्वागत के लिए जहर की शीशी और चिमटी का इंतजाम किया था और खुद मच्छरदानी के अंदर बैठा था। मच्छर भी पूरी तैयारी के साथ आ रहे थे। मच्छर ने इंसानों को काटने के लिए मच्छरों के स्कूल में 3 साल पढ़ाई की थी, जहाँ मच्छरों के खान सर सभी मच्छरों को काटना सिखा रहे हैं। अरे साला। उसके बाद मच्छरों का कर्नल सबकी धार चेक करता है। ठीक है। इस मच्छर ने तो अपनी सूंड में कई हथियार फिट कर रखे हैं। बड़े खतरनाक लोग हैं। ये सभी मच्छर फूलों में छुपकर प्यारे लाल के घर पहुंचते हैं और मच्छरदानी पर चढ़कर उसे काटना शुरू कर देते हैं। कौन है बे? उसके बाद मच्छर जल्दी से अंदर घुसते हैं और प्यारे लाल की बैंड बजा देते हैं। अरे दादा रे। तो दोस्तों, मच्छरों से बचने के लिए ताली बजाते रहें। अच्छा, हमको सिखा दिया है।